दोस्तों ये कोटक कंपनी का स्मार्ट टीवी आया हमारे पास। इसमें साउंड नहीं आ रहा था और इसमें ये कैसे चल रहा है वो हम दिखाते हैं आपको। और ये सेट हमारा ओके हो गया है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम था, इसमें साउंड आईसी हमने चेंज करी, वॉइस आ गई इसमें। अब अभी सेट हमारा ओके है।